ये अल्ट्रा का मिनी अल्ट्रा एक एलजी करके एक कंपनी है उसका है। और जब भी आप वेट ग्राइंडर लेने चाहेंगे, आप सबसे पहले ऑप्शन जो बेस्ट वेट ग्राइंडर है वो अल्ट्रा की कंपनी का होता है, अल्ट्रा एलजी। सो एलजी इज़ अ मेनली कंपनी, और अल्ट्रा एलजी मिनी इसका ये जो वर्जन है ये है। इसकी टैंक की कैपेसिटी 1.25 होती है, और ये वेट ग्राइंडिंग ऐसे करता है। जब हम पैकेज ख़रीदते हैं तो हमें एक क्रॉनिकल स्टोन्स, ये टैंक और ऐसी मशीन मिलती है। लेकिन जब हम लोग अलग से, मैंने इसको ऑर्डर किया था अल्टरनेटर को, ये 590 रुपीज़ में मुझे अल्ट्रा की खुद की वेबसाइट पे मिला हुआ था। वैसे आप अमेज़ॉन और वेबसाइट्स में देखिए तो ये काफ़ी कॉस्टली होता है, मतलब 1500 का भी है, लेकिन मैंने इसको अल्ट्रा की खुद की वेबसाइट से 590 रुपीज़ में लिया है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इससे आटा नीट करके दिखाऊं तो आप मुझे डिस्क्रिप्शन में लिखिएगा, तो मैं वो भी करके उसका भी वीडियो पोस्ट करूंगी। अभी मैं आपको इस मशीन के बारे में बताती हूँ। इसकी नॉइज़ सुनिए, मैंने ऑन करके रखी हुई है। और ये किचन में बहुत प्यारा लगता है। इसका साइज़ इतना बड़ा नहीं है कि अनकंफर्टेबल हो, और हम लोग की 5 लोगों की फैमिली में ये काफ़ी कंफर्टेबली यूज़ होता है। मैं इसको आटा नीडिंग के लिए भी यूज़ करती हूँ, और बैटर ग्राइंडिंग के लिए भी। आटा नीडिंग तो ऑलमोस्ट डेली यूज़ हो जाता है, और वेट ग्राइंडिंग हम लोग कम खाते हैं डोसा, लेकिन स्टिल इट इज़ वेरी यूज़फुल। यू कैन गो फॉर इट विदाउट गिविंग अ सेकेंड थाट। इफ़ यू वांट टू बाय अ वेट ग्राइंडर यू शुड बाय दिस। और मैं ये रिव्यू ऑलमोस्ट 6 मंथ्स बाद, परचेज़ के 6 मंथ्स बाद दे रही हूँ, तो मैं सेटिस्फाइड हूँ, इसीलिए मैं आपको ये लेने के लिए सजेस्ट कर रही हूँ। ये ऐसे ऑन होता है और ऐसे ऑफ़ होता है। इसको ओपन करने के लिए आपको ये बटन दबाएंगे तो ये ओपन हो जाएगा ऐसे। अब मैं आपको इसका बैटर क्लीन करके फिर इसकी कोनिकल स्टोन्स दिखाती हूँ। मैं आपको इसकी क्लीनिंग भी दिखाती हूँ, क्योंकि क्लीनिंग लोग सोचते हैं कि क्या इशू है क्लीनिंग में, कितनी देर लगेगी क्लीन करने में। उस वजह से भी लोग सोचते हैं कि लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। मैं जस्ट रनिंग वाटर में इसको डाल दी हूँ। एक्चुअली मैं एक हाथ से कर रही हूँ, 2 हाथ से जल्दी होता है। देखिए ऑलमोस्ट क्लीन हो रहा है। इसके जो स्टोन्स होते हैं ये कोनिकल शेप में बने हैं, और ये इनका पेटेंट है अल्ट्रा कंपनी का। ये आपको और किसी ब्रांड में नहीं मिलेगा इस टाइप का कोनिकल स्टोन, इसलिए इसकी ग्राइंडिंग बड़ी अच्छी होती है। और अल्ट्रा वैसे भी वेट ग्राइंडिंग के मामले में काफ़ी ट्रस्टवर्दी कंपनी है। मैंने भी अपनी एक फ्रेंड से, उसका जो मेरी फ्रेंड 10 ईयर्स से यूज़ कर रही थी, उसका रिव्यू लेके फिर ख़रीदा है, तो वो भी काफ़ी खुश है इससे। आप भी लेंगे तो श्योर खुश होंगे। एक बार आप मुझे ज़रूर लेने के बाद मैसेज कीजिएगा कमेंट बॉक्स में आपको कैसा लगा, और आप मेरे सजेशन से खुश हैं कि नहीं। देखिए मैंने आप ही से बात करते करते विदाउट एनी कट इसको ऑलमोस्ट क्लीन कर लिया है। 2 हाथ से करती तो और क्लीन होता। और इसको टब को अब सोप से क्लीन कर लूँगी। ये देखिए मेरा टब क्लीन हो गया है। पीछे से ऐसा है, आगे से ऐसा है। इसका साइज़ वैसे देखेंगे आपको लगेगा मे भी छोटा है, लेकिन ये बिल्कुल छोटा नहीं है। 5 लोगों की फैमिली के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। और वैसे भी अगर आप बड़ा भी लेंगे तो भी इसमें ऑप्शन है बड़े लेने का भी, लेकिन मुझे छोटा इसलिए पसंद था क्योंकि जगह कम लेता है, नहीं तो अननेसेसरी जगह वेस्ट होती है सामान रखने के लिए। होपफुली आपको मेरा वीडियो यूज़फुल लगा। तो इसका फाइनल लुक ऐसा है आफ्टर वॉशिंग। इसको ढकने के लिए एक ये आता है ढक्कन, आप ग्राइंडिंग के टाइम उसको यूज़ कर सकते हैं।